सबसे पहले आप इस पक्षी की आवाज सुनिए। इस पक्षी को दुनिया के सबसे बड़े पक्षियों में से एक माना जाता है। इस पक्षी का नाम है सोबिल। ये अपनी लंबी चोंच की वजह से दिखने में डायनासोर की प्रजाति का लगता है और ये पक्षी खाने में मछलियों के साथ साथ मगरमच्छ के बच्चों को भी खाता है। वैसे तो यह पक्षी शांत ही रहता है, लेकिन जब ये खुश होता है तो अपनी चोंच से मशीन गन जैसी आवाज निकालता है और सोबिल नाम का ये पक्षी विलुप्त होने की कगार पर है। आपका इस पक्षी के बारे में क्या कहना है? कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही दिलचस्प फैक्ट के लिए हमें फॉलो जरूर करें।